आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया जब कोई मोमिन वज़ू करते हुए चेहरा धोता है तो उसके चेहरे पर पानी पड़ने या पानी का आखिरी कतरा पड़ने से उसके चेहरे से हर वो गुनाह झड़ जाता है जिसकी तरफ उसने अपनी आँख से देखा हो फिर जब वो बंदा अपने हाथ धोता है तो इसी तरह उसके हाथों के और जब पाँव धोता है तो उसके पाँव के गुनाह झड़ जाते हैं हत्ता कि वो गुनाहों से पाक हो जाता है ये वज़ू यकीनन हमारे लिए गुनाहों से पाक होने का ज़रिया है उस्मान गनी रदी अल्लाह तरतवम साहिबी के साथ एक साहिल किनारे जा रहे थे तो आपने वहाँ रुक कर पहले वज़ू किया और वज़ू करने के बाद आप रदी अल्लाह तुम मुस्कुराए फिर मुस्कुराने के बाद आपने अपने साथियों से पूछा तुम जानते हो मैं क्यों मुस्कुरा रहा हूँ साहबा ने जो साथी थे दूसरे उन्होंने अर्ज़ की या मेरे मुबिनिन हम नहीं जानते तो आप रदी अल्लाह ताली निर्शात फरमाया एक मरतबा मैं भी प्यारे आका सल्लल्लाहु सल् वसल्लम के साथ इसी तरह गुजर रहा था मेरे आका सल्लल्लाहु आकाल् वसल्लम ने इसी तरह वज़ू फरमाया और वज़ू करके मुस्कुराए फिर मैंने भी उनसे इसी तरह पूछा था कि आप क्यों मुस्कुराए जिस तरह तुम मुझसे पूछ रहे हो कि मैं क्यों मुस्कुराया तो आप रजील्ला तौर ने रिशात फरमाया मेरे आका सल्लल्लाहु आल् वसल्लम ने रिशात फरमाया कि जब बंदा वज़ू करता है तो अल्लाह रबुआन की उस पर ऐसी रहमत होती है कि उसके गुनाह ऐसे झड़ते हैं कि जैसे खुश्क दरख्त से जिस तरह पत्ते झड़ा करते हैं तो आप सल वसम ने रिशात फरमाया मैं अल्लाह की रहमत को देख मुस्कुरा रहा हूँ